चिकन लॉलीपॉप बनाने जा रहे हैं दोस्तों। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही नया टिकनी अंदर से बना रहे चिकन लॉलीपॉप। देखिए दोस्तों, मसाले बहुत ही ज़बरदस्त अच्छे से तरीके से मिला रहे, ज़बरदस्त भाई। मैरिनेट होने की छोड़ दें, अभी हो गया। अभी उसको फ्राई बना के लेंगे दोस्तों 30 मिनट के बाद। तो देखिए दोस्तों, इनकी बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी की बनी हुई। अभी तड़का देंगे दोस्तों, सुपर ज़बरदस्त चिकन लॉलीपॉप ऐसे बन गई दोस्तों। आप भी घर पे आराम से बना सकते हैं दोस्तों। थैंक्स अलॉट दोस्तों, बनी रही वीडियो पे। सुपर भाई, ज़बरदस्त भाई।